What an evening, ending with laughters. Last but not the least, for our last session, I would like to invite CA Pooja Sharma on the stage. मुस्कुराओ क्योंकि आज हम सब साथ हैं, मुस्कुराओ क्योंकि इसी का नाम तो जिंदगी है, मुस्कुराओ क्योंकि आज इतना कुछ नया जो सीखा है, और अब और भी ज्यादा मुस्कुराओ क्योंकि हमारे बीच आ रही नायाब मीडा है। आई रिक्वेस्ट सेशन चेयर मिस प्रीति लद्दा, डायरेक्टर SPS कंसल्टेंट्स, टू एस्कॉर्ट नायाब द न्यू जनरेशन इंडियन पोएट्स ऑन द स्टेज। Nayab originates from the picturesque town of Sri Ganganagar, Rajasthan. She wrote her first poem in English in class 9th for a school competition. She holds an electronics engineering degree but followed her passion and found the perfect avenue to express her creativity through poems. Jab se dekha hai in aankhon ne tumko, hum in aankhon ki nazre utarne lage. इन आंखों की चमक और मुस्कुराहट देखकर ये फूल भी शर्माने लगे। इट्स अ ट्रेडिशन टू एक्सटेंड अ वार्म एंड फ्रेग्रेंट वेलकम टू आवर गेस्ट, सो आई रिक्वेस्ट मिसेस अर्चना शाह, MD शाह मार्केटिंग, टू कम एंड ऑनर आवर गेस्ट। मिसेस अर्चना शाह, नायाब, द ब्यूटी ऑफ दीज फ्लावर्स मिरर्स द ब्यूटी योर पोएट्री ब्रिंग्स इन टू आवर लाइव्स। Now I request the AV of Nayab Midha. Nayab Midha is a rising star in the realm of slam poetry, gaining widespread recognition for her remarkable performances. Her fame skyrocketed when her Instagram video titled Muskurao went viral, accumulating 15 million views in a short span. Nayab's passion for slam poetry was ignited during her college years in Delhi. She made a bold choice to leave her job at Infosys to wholeheartedly pursue her dream of becoming an influential poet. Nayab Midha's story serves as an inspiring example for aspiring artists and dreamers, encouraging them to pursue their passions with courage and dedication, reminding us all to start small and dream big. Her spoken word poetry, including pieces like Kya Ek Mulaqat Kaafi Hai, Tum Khoobsurat Ho and Ishq Behisab Ho, has touched the hearts of many and continues to captivate audiences with its raw and thought-provoking storytelling. Please welcome Nayab Midha. Thank you, AV team. Now let's begin with the question and answer session. So here's presenting Nayab Midha in conversation with Preeti Lada. Thank you so much, Pooja. We're delighted to have you, Nayab, and we can't wait to have this conversation with you. Thank you. Even very excited. I'm so excited to see so many women in a room. It feels like my whole gang is sitting here. I speak for you guys. I'm very happy to see the ratio, which is 1:99, I guess. क्या आपको पता है कि बचपन में नायाब एक मैथमेटिशियन बनना चाहती थी और उनके पापा चाहते थे कि वे एक डॉक्टर बने,
नायाब ने अपनी इंजीनियरिंग की पढ़ाई पूरी करके 2 साल इन्फोसिस में जॉब भी की। नायाब, क्या आप पढ़ाकू थी और ये इंजीनियर से स्टोरी टेलर की क्या कहानी है? नहीं, मैं बहुत पढ़ाकू थी क्योंकि मेरी मम्मी ने मुझे पहले ही बता दिया था कि कोई राजकुमार नहीं आता है। तो मिडिल क्लास फैमिलीज में, और आयरनी क्या है ना, मेरे पापा का नाम राजकुमार है, तो जब मेरी मम्मी का ही नहीं आया तो मैं समझ गई कि मेरा बहुत मुश्किल है। और मिडिल क्लास फैमिलीज में एक ही तरीका है सक्सेस का, पढ़ाई। तो मैं पढ़ाकू तो पूरी थी, बट मेरे घर वालों ने बहुत उम्मीदें लगा ली कि डॉक्टर ही बन जाएगी, जो मुझे नहीं बनना था। तो दैट वाज डिफरेंट। हाउ डिड इट, लाइक यू नो, इंजीनियर से स्टोरी टेलर की क्या कहानी थी, लाइक हाउ डिड इट बिगिन? तो जैसे मैं इतनी रिबेल हूँ, मेरी मम्मी 2 गुना रिबेल है, एंड माई मदर वॉन्टेड दैट आई स्टडी इन अ कॉन्वेंट स्कूल। और कॉन्वेंट स्कूल में, मतलब छोटा शहर है तो एक ही कॉन्वेंट स्कूल है, और वहाँ सारे रईस बच्चे भी आते हैं एंड पीपल कम फ्रॉम डिफरेंट बैकग्राउंड्स, बट वॉज सो हार्ड टू फिट इन फॉर मी। मतलब ना मुझे इंग्लिश में बात करना आता था, एंड वो जो फाइन लगता है ना हमारे देश में हिंदी बोलने पर, इट इज़ सच अ आयरनी आई टेल यू, ठीक है, कि इतने फाइन खाए हैं मैंने सिर्फ हिंदी बोलने पर, अब लगाओ मुझे ज़रा। You know, I swear, I hate the fact that in the country you put a fine on speaking Hindi, and then I wouldn't fit in, I wouldn't score well. I failed the first year I went to a convent school. I failed my 7th grade. Satvi mein kaun fail hota? And every time my family would watch Tarak Mehta Ka Ulta Chashma, and Jethaji would say Satvi fail, it was an attack to me. Mujhe laga mera jeevan daya jaisa ho jayega to main kya karungi. You know, and I would never fit in, yeah, never, because na to jo bacche mere background se hain wo acche number la rahe hain, aur jo mere background se nahi hain unke paas itna paisa hai ki unka chal jayega, to main dhobi ka kutta na ghar ka na ghat ka. So I would never fit in, and that's where I started venting out to journaling my heart out. I started venting out to poetry, and that's where it started. Wow. नायाब की लिखी कविता तुम खूबसूरत हो वॉज एन ओवरनाइट सक्सेस। नायाब ने चाहा था कि उनको 100K लाइक्स मिले, बट जब कविता रिलीज हुई तो रात तक ही 1 मिलियन लाइक्स आ चुके थे। नायाब, व्हाट डिड इट फील लाइक? ऑल्सो, डू यू बिलीव इन द पावर ऑफ मैनिफेस्टेशन? क्या आपको लगता है कि पूरी कायनात की साजिश थी आपको आपकी मंजिल से मिलाने के लिए? तो ये वर्ड मैंने अब सीखा है, बिलीव मम्मी ने काफी पहले दे रखा था कि जो मांगो जो विश करो वो हो जाता है। बट हाउएवर, आई थिंक यू वुड रिलेट टू इट, हम इनिशियली ओपन माइक्स में जाते थे और there was no reels and there were no YouTube shorts, there were no short format content, so the content would be in a landscape format. So we would bag open mics. So I remember I used to travel from Chandigarh to Delhi, koi bhi bus pakad ke random, just to perform. And koi paisa waisa nahi milta tha, there was no money ki paisa mil raha hai. Ek to form bharo, select hue to muft mein apna video dekhe jao, that was the system. But we would die for ki yaar, you know, at least our talent would be showcased. To ek video aaya to 20-30 हज़ार पे रुक गया, दूसरा आया 50-60 पे रुक गया, फिर जब तुम खूबसूरत तो आने वाला था, वाज लाइक प्लीज गॉड 100K वी वांट टू क्रॉस दिस टाइम। एंड आई वाज इन ऑफिस, मेरा फोन ऑफ हो गया, वी वर एट टीम लंच और समथिंग। जब मैं वापस आई तो मैसेजेस थे कि आपका वीडियो रिलीज हो गया, एंड लाइक 100K इस बार करना है 100K, और मैंने खोला इट वॉज ऑलरेडी 300K व्हेन ओपन द वीडियो। सो आई वॉज तो on the top of the world, and that video crossed about 19-20 million on Facebook, and I used to work in Infosys. वहाँ से मुझे हौसला आ गया कि ये छोड़ दूँगी मैं जल्दी अब नौकरी, अब मैं निकल जाऊँगी यहाँ से। But yeah, so that was the story that, you know, it was awesome feeling that people relate to. So Nayam, खूबसूरत की बात हो रही है, and we have such a खूबसूरत audience. Few lines for us. Oh, definitely. Okay, you all have to, you know, do a volunteering job with me, कि मैं जब जब कहूँ तुम खूबसूरत हो आपको मेरे साथ कहना है। Can we do that? Yes. चलो, we'll do 3 practice runs. मैं कहूँगी तुम खूबसूरत हो, ठीक है, अब आप कहिए मेरे साथ तुम खूबसूरत हो। देखो क्या है ना, जितनी जोर से आप बोलोगे उतनी तारीफ मेरे अंदर से आएगी, सो इट्स अ 2-way स्ट्रीट। तुम खूबसूरत हो, तुम यार इससे ज्यादा तेज तो आप सास की चुगलियों पे भी कर रहे थे मैंने देखा। यू नो, इसी को सेल्फ लव कहते हैं, दैट आर हेट्रेड शुड, यू नो, नॉट ओवरपावर लव। वी विल डू इट लाउडर दिस टाइम। तुम खूबसूरत हो। ऑसम। तुम
खूबसूरत हो, ये बात खुद से 100 दफा कहो। चलते वक्त, रुकते वक्त, उठते वक्त, बैठते वक्त, सोते वक्त, जागते वक्त, हर वक्त खुद को आईने में देखते वक्त, मुस्कुराते वक्त, चिल्लाते वक्त, दूसरों की आंखों में अपनी झलक देखते वक्त, बिना ये सोचे कि वो तुम्हारे बारे में क्या सोच रहे हैं। खुद से बेखौफ कहो कि तुम खूबसूरत हो। जली आंखों में काजल डालने से पहले, सूखे चेहरे पर सफेद रंग लगाने से पहले, कानों को झुमके के बोझ तले दबाने से पहले, कमर को 2 इंच छोटे कपड़े में कसने से पहले, उसी कपड़े को अपनी छाती में धसने से पहले, इन होठों को लाल गुलाबी मैक में बंद करने से पहले, उन्हें कहने दो कि तुम खूबसूरत। थैंक यू सो मच। वंडरफुल। Moving on. जब भी इंडिया पाकिस्तान की बात होती है तो वैसे ही सबका इंटरेस्ट जाग जाता है, चाहे क्रिकेट के मैच हो या कोई मूवी। नायाब, आपकी फैमिली पार्टीशन के समय पाकिस्तान से श्री गंगानगर शिफ्ट हुई, कुछ ऐसा किस्सा जो आपने दादा दादी से सुना हो और हमारे साथ शेयर करना चाहेंगी? I've never met my दादाजी, सो माई डैड इज़ अडोप्टेड एंड ही वॉज अडोप्टेड वैन माई ग्रैंड पेरेंट्स वर ऑलरेडी आई थिंक अराउंड 60। तो मैंने अपनी दादी को देखा है उनके लेट 80s में, 85 वैन शी वॉज ऑलरेडी 85+। बट वॉट अ वुमन शी वॉज, ओके। सब थर थर कांपते थे उस औरत से। वो 85 साल की औरत है, वो चल नहीं पा रही है और मेरा पूरा खानदान कांप रहा है। एंड ऑब्वियसली माई मदर एंड हर डिड नॉट हैव अ ग्रेट रिलेशनशिप, क्योंकि वो दो जमाने पहले से हैं। और मेरी नानी जो है, मेरी नानी वॉज अ हेड मास्टर, तब सरकारी स्कूल में प्रिंसिपल थी। मेरी नानी का अलग ही रुतबा था। और मेरे नाना और मेरी नानी, हम उनको आज भी दो हंसों का जोड़ा बोलते हैं। तो मेरे नानू सुबह उठते हैं, चाय बनाते हैं, फिर मेरी नानी को उठाते हैं। मैट्रीआर्की बहुत पुरानी चल रही है मेरे घर में, ठीक है। और वेलकम टू माई मदर ससुराल, जहाँ शी इज एक्सपेक्टेड टू वेक अप एंड बी द ऑपोजिट पर्सन ऑल टुगेदर। बट वॉट माई पिकअप फ्रॉम पार्टीशन वॉज दैट हर लाइफ वॉज रियली हार्ड। आई डोंट थिंक शी हैड अ चॉइस। तो मैं और मेरी माँ अक्सर, मेरी मम्मी वेंट आउट करती है कि मेरे तो बहुत, यू नो, बहुत सफ़र किया है मैंने बिकॉज ऑफ माई रिलेशनशिप विद हर। एंड ऑल आई वॉन्टेड टू टेल माई मदर ऑलवेज, दैट वुमन लेफ्ट एवरी थिंग। हर ब्रदर्स वर किल्ड इन फ्रंट ऑफ हर आईज, यू नो, शी वॉज केप्ट फॉर रेपिंग एंड शी एस्केप्ड दैट। एंड आपको पता है उनकी मदद उनके मुस्लिम पड़ोसियों ने की थी कि निकलो यहाँ से, यू नो, एंड देयर लाइफ्स वर एट रिस्क। सो व्हाट आई लर्न फ्रॉम दैट वाज दैट, यू नो, रिलीजन इज अ शैम दैट, यू नो, वीव बीन टॉट टू फाइट। एट द टॉप लेयर पीपल फ्रॉम एनी रिलीजन लव इच अदर। इट्स द मनी गेम आई गेस। एंड दैट वुमन, वो आई, उसने घर बना लिया अपना एक नई जगह पे। एक नई जगह को घर बनाना, इफ आई मूव यू टुडे टू कंप्लीटली डिफरेंट कंपनी एंड यू डोंट नो हाउ योर फैमिली इज, यू डोंट नो व्हाट योर ब्रदर इज डूइंग और व्हाट योर मदर इज डूइंग एंड देयर इज नो कॉन्टैक्ट, हाउ वुड यू बी एबल टू लिव, यू नो। एंड शी मैनेज टू अडॉप्ट समबडी, शी मैनेज टू शेयर वॉट एवर लव दैट हैड, एंड आई टेल माई मदर दैट वॉज इनफ। सो दैट हैज बीन माई पिक फ्रॉम हर, दैट्स मुझे उनकी वो स्ट्रांगनेस रख लेनी है। बाकी सब वी कैन ऑलवेज लेट गो, यू नो। आई थिंक दैट्स व्हाट माय पिकअप। नायाब, आपकी फेवरेट कविता किसी और कवि द्वारा? मुझे गुलजार साहब बहुत पसंद है, मुझे अमृता प्रीतम जी भी बहुत पसंद है। एक शेर सुना देती हूँ बशीर बद्र साहब का, दोस्ती पे एक बहुत खूबसूरत शेर है उनका। वो कहते हैं कि दिखावे की मोहब्बत में मेरी दोस्ती ना मिला। अच्छा, आप लोग फ्रेंड्स आए होंगे ना यहाँ बहुत सारे, है ना? एंड वीमेन हैव टू बी ईच अदर्स फ्रेंड्स। हमारे पास और कोई चारा ही नहीं है। ये लोग ही बोल रहे हैं औरत औरत के दुश्मन है, हम सारे साथ बैठ के तुम्हारी चुगलियाँ कर रहे हैं। तो ये दिस इज जस्ट वी आर प्लेइंग एन इमेज। तो वो कहते हैं कि दिखावे की मोहब्बत में मेरी दोस्ती ना मिला, दिखावे की मोहब्बत में मेरी दोस्ती ना मिला, अगर गले नहीं लगता ना तो जा हाथ भी ना मिला। मुझे बहुत पसंद है, द मैजिक ऑफ अ हग, आई एब्सोल्युटली लव, ही सेड। इन द बिगनिंग यू आल्सो सेड, एंड अगेन योर लिंक्डइन बायो आल्सो सेज दैट रेफ्यूजीज ऑफ लाइफ फाइंड सॉलेस इन आर्ट। क्या आर्टिस्ट के लिए अपना आर्ट अपने इमोशंस को बाहर निकालने का एक तरीका होता है? बिल्कुल, हम और कहीं निकाल नहीं पाए तो हमने सोचा कि या तो किसी को नहीं बताएंगे या सबको बता देंगे।
हमारा वेंटिंग आउट इज दैट. एज आई सेड दैट आई वॉज अ फेयरली लोनली चाइल्ड. मुझे समझ ही नहीं आता था कि, और मेरी मम्मी बहुत हसल कर रही थी. शी वॉज हसलिंग थ्रू एंड थ्रू. मतलब शी वॉज ट्राइंग वेरी हार्ड टू बिकम समथिंग. हर लाइफ वॉज enormously tough anyway. मेरी कभी हिम्मत ही नहीं हुई कि मैं उनको जाके कह दूँ कि यार मैं स्कूल में परेशान हूँ या मैं बुली हो रही हूँ. कि आई डिड जस्ट डिडंट वॉन्ट टू गिव हर अनदर रीजन टू बी वरीड अबाउट. एंड दैट सेंस ऑफ मेच्योरिटी वैन यू टच वैन यू आर ओनली 12 or 13, इट गेट्स वेरी टफ एनी वे टू जस्ट यू किलिंग योर. वो कहते हैं ना कि आप मेच्योरिटी क्या होती है, कुछ नहीं होती. आप अपनी मासूमियत मारते जाते हैं दिन दिन और आपको बोलते हैं कि आप मेच्योर हो गए. तो आई डोंट नो हाउ इज दैट अ थिंग टू सेलिब्रेट. That we just killed our innocence and we are celebrating that, you know. Howsoever, that's where expression entered. And I'm very glad that I was never stopped too. Ki tum duniya mein jaake kyun ga rahi ho? I was never stopped. And I think now my parents like that main duniya mein jaake ga de rahi hun. Humne suna hai ki muskurao, aapne Vietnam mein aapki chappal khone se inspire hoke likhi. क्या रोजमर्रा की जिंदगी की हैपनिंग्स आपका इंस्पिरेशन होती है? और डू यू हैव यू एवर फेस्ड अ राइटर्स ब्लॉक एंड व्हाट डू यू डू टू गेट आउट ऑफ इट? राइटर ब्लॉक्स तो आई थिंक हम सबको रोज ही आता है. जितना प्रेशर है और जितना लोग बढ़िया कर जा रहे हैं ना हमारे आसपास वाले, हम ब्लॉक में ही लिख रहे हैं. हम ब्लॉक से बाहर जिस दिन लिखेंगे हम सबको पीछे छोड़ देंगे. दिस वॉट एवर यूर डूइंग इज इन द ब्लॉक राइट नाउ. आई विल बी वेरी ऑनेस्ट. बट हाउ एवर, येस, आई हैव बीन अ वेरी ऑप्टिमिस्टिक पर्सन ऑलवेज बिकॉज ऑफ माई मदर एज आई से. वो even I, acha, you can go to her and talk about anything. She's the most non-judgmental person. So once I walked up to her, said him that my best friend broke up with me because he was in love with me. So rather than meko daantne ki bajaye, my mother says, his loss. And I'm like, wow, mummy, to meko to bachpan se yehi mila hai ki duniya ka loss hai, tu chill kar. To kuch ghumta hai to mujhe lagta hai usme kuch achcha hi hoga. Wo nani log nahi bolte the ki koi buri cheez tal gayi and all of that. To mujhe bahut jaldi hit kar jati hain wo cheezein. Like on the spot I make my mind, because I can't lie on the fact that I spent a childhood in a very horrible traumatic space. Because of many reasons, that my parents were struggling, we were financially not well off, they were an arranged marriage couple, they didn't know what to do with each other. But bina baat hum phas gaye usme jaddojahed mein. To bacche mat paida karo, main to unko bolti hu pehle tum figure out kar lo ki tum paal paoge do bacche. Tumne nikal to diye bahar. To main ye bhi bolti hu ki jab aise log jinko aapas mein apna rishta samajh nahi aa raha hota, wo bacche nahi, wo trauma paida karte hain. Theek hai. वो ट्रॉमा पैदा करते हैं तो हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं बचता. बट देन आफ्टर दैट, जब मैं घर से निकली ना, मुझे ये था कि नाउ नथिंग कैन कम बिटवीन माय हैप्पीनेस, बिकॉज आई डू नॉट वांट टू स्पेंड अनदर मोमेंट इन, यू नो, आई डोंट वांट टू गिव पावर टू पेन. तेरे पास नहीं है इतनी हिम्मत कि तू मुझसे ले जाए कुछ. जा ले जा मेरे जूते. आई डोंट वांट टू स्पेंड एनी अदर मोमेंट सैड. जस्ट अब मुस्कुराओ की बात छिड़ी गई है तो मुस्कुराओ हो ही जाए. बिल्कुल, अब तो मुझे रट गई है. तो आई विल बी ऑनेस्ट, ठीक है, मेरे को बहुत सारी अकल दाढ़ आई है. दाढ़ बोलते हैं ना इसको, है ना. और मुझे समझ नहीं आ रहा कि इतनी विजडम तो है नहीं मेरे अंदर, और आए जा रही है. एंड आई हेट ब्रशिंग. मेरे को तो बहुत जोर आता है ब्रश करने में, मिस कर लेती हूँ जैसे तैसे, ठीक है. एंड आई एम नॉट दैट पर्सन जो इतनी बार ब्रश करती है, मैं तो फटाफट निपटा देती हूँ. तो ऑब्वियसली बात है कि जो लोगों के दांतों का हाल 40 पे होता है, मेरा 25 पे हो गया. और मेरे को जाना पड़ा डेंटिस्ट पे, और उसने जेन्युइनली ही आस्क्ड मी दैट हाउ आर यू सर्वाइविंग विद दिस सेट ऑफ टीथ. एंड इट फेल्ट लाइक अ फिलोसॉफिकल क्वेश्चन कि हाउ एम आई सर्वाइविंग, हाउ. मेरे जीवन में बहुत दुख है. मैं कैसे कर रही हूँ सर्वाइव. एंड आई रियलाइज आई एम सर्वाइविंग ऐसे. सर आई एम स्माइलिंग. मेरे दांत जैसे भी हैं मैं मुस्कुरा रही हूँ. एंड दैट्स वेयर मुस्कुराओ वाज बोर्न, विद दैट लॉस ऑफ शूज एंड द डिमीनिंग ऑफ डेंटिस्ट. दैट आई सेड कि मुस्कुराओ मुस्कुराओ, अगर आज कहीं से हार गए हो, उस जीत की ज़रूरत तुमसे ज़्यादा किसी को थी शायद. मुस्कुराओ अगर कुछ खो गया है, जिसके नसीब का था उसको मिल गया है शायद. मुस्कुराओ अगर दिल टूट गया है, किसी का जोड़ने के लिए किसी का तोड़ना पड़ता होगा ना. और फिर भी रह जाए अगर दिल में दर्द कहीं, तो बांट कर मुस्कुराओ.
और है अगर दिल में खुशी ज्यादा तो सेम प्रोसेस दोहराओ. मुस्कुराओ अगर सर पे है छत बदन पर है कपड़ा और है थाली में खाना और है अगर जरूरत से ज्यादा तो बांट कर घर आना. मुस्कुराओ जब बार बार ये सोच कर हताश हो जाते हो कि इससे अच्छा ये हो जाता इससे अच्छा वो हो जाता तब ये सोच कर मुस्कुराओ कि इससे बुरा हो जाता तो क्या हो जाता. मुस्कुराओ मुस्कुराओ जब पूछे कोई कि जिंदगी जीने का है क्या सलीका. मुस्कुराओ ये कहकर कि हमने जिंदगी से मुस्कुराना ही सीखा. मुस्कुराओ इवन इफ यू हैव टू वॉक माइल्स एंड माइल्स बिकॉज इट्स ओके इफ योर ग्लास इज हाफ एम्प्टी यू कैन ऑलवेज फिल इट विद स्माइल्स. मुस्कुराओ. My greatest takeaway, Pooja. My greatest takeaway from today's conclave is definitely going to be practicing gratitude. Definitely. Madhura Bedi also spoke about gratitude and Muskurao also, you know, we are. There's one thing growing up I have been taught, and I might crib about the fact that I've grown up in a house that had a lot of chaos. And honestly, as I grew up, I realized ki wo sirf mera ghar nahi hai, wo hum sabke hain. To jab aap wo sharm chhod dete ho na secret ki, ki yaar ye ghar ki baatein bahar nahi batani. Aur ek baar jab aap wo chhod kar bahar bata dete ho na, to aapko samajh aa jata hai ki kahani ghar ghar ki hai. To एंड इन इन माई कंट्री इन दिस हम भारत में रहते हैं मैं जहाँ जहाँ अपने दुखड़े रोने गई हूँ ना किसी मेरे दोस्त ने किसी टीचर ने किसी थेरेपिस्ट ने मतलब थेरेपिस्ट का तो काम है आपको गाइड करना बट इफ़ यू टॉक ऑन अ पर्सनल लेवल विद एनी बडी किसी ने मुझसे ये नहीं कहा कि आई एम सो सॉरी यू नो दैट यू हैड टू गो थ्रू दिस. सब ने कह गया यार हमारे साथ भी ऐसा ही है. तो जब सबके साथ ऐसा है तो ह्यूमन नेचर क्या है ना कि उसको लगता है दूसरा भी परेशान है तो वो नहीं होता परेशान. बड़ा हम डिप्लोमैट हिपोक्रेट इंसान है बट हम दूसरे को देख के दुख देख के हम एक सुपीरियोरिटी तो फील करते हैं कि ये भी तो इसी शिट में है. अगर दो दोस्तों का साथ में ब्रेकअप हो जाए तो वो खुश है ठीक है. एंड ऑल्सो हम सब की कोई बुआ है जिससे हमारी मम्मी की नहीं पटती. हम सबका कोई चाचा है जो किसी जमाने में हमारी जमीन ले गया था. हम सबकी दादी दादे पाकिस्तान में क्या क्या छोड़ के आए हैं और अगर वो ना छोड़ के आते तो क्या चीज था अंबानी. यू नो सो जब हमारी रूट्स ओरिजिन ऑफ स्ट्रेस सेम है तो हमारे पॉइंटर्स भी सेम है तो हम शेयर कर सकते हैं. तो मुझे लगता है बांट लेने से ना बड़ा इजी है कि हमको पता लग जाता है कि हम सेम बोट में सारे हैं तो मजा आ जाता है मुझे लगता है बांट के. चलिए आपसे और रूबरू होते हैं. What is the first thing that comes to your mind when I say प्यार? बातें. परिवार. माँ बाप. जिंदगी. जिंदगी नॉन आइडियल है और उसी को ऐसे ही मोहब्बत करनी पड़ेगी. उससे वो आइडियल नहीं होगी किसी बदने फिर वेटिंग टू जस्ट सेइंग गिविंग अ हेड्स अप. दोस्ती. दोस्ती बिशर्मी. इंदौर. पोहा जलेबी. मुझे खानी है आज रात को. जाते जाते नायम फिलहाल आप किस पे काम कर रही हैं और क्या कुछ पंक्तियां हमें सुनाएंगी? मुझे ना हमेशा लगता था कि मैं क्रांतिकारी कवित्री बनूंगी और मैंने बड़ा अपने हेट्रेड को लफ्जों में डालने की कोशिश की जब मैं छोटी बच्ची जब मैं स्कूल में थी या जब मैं कॉलेज में थी. पर मुझे एहसास हुआ कुछ और मुझे लगता है मैं बड़ी खुशनसीब हूँ कि मुझे बहुत जल्दी एहसास हुआ कि हर चीज़ का जो सॉल्यूशन है ना वो मोहब्बत से निकलता है. दो लोग एक दूसरे को गाली देके निकल जाएंगे पर कहीं ना कहीं गांधी जी सही कहते थे कि कुछ लोग दूसरा गाल आगे करने पे सुधर जाते हैं. कुछ लोग हर कोई नहीं दूसरा हो सकता तो मैं चांटा भी मार जाए कुछ लोग. बट मैं सिर्फ एक शेर कहना चाहूँगी जो सार है जिस पे मैं लिखना चाहूँगी अपनी ज़िंदगी भर कि गिला नहीं गर पीठ में खंजर लगे लाखों मेरे. गिला नहीं गर पीठ में खंजर लगे लाखों मेरे. इस खौफ से मैं अपनी मोहब्बत का सौदा नहीं करूंगी. माई लव इज फॉर माई सेल्फ. आई वोंट गिव इट टू एनी बडी. आई विल ओनली शेयर इट एंड दैट्स इट. थैंक यू. थैंक यू.
Thank you so much, Nayab, for this wonderful session. Your words have really touched our hearts. Thank you so much. And now we'll eagerly await more of your poetic masterpieces in future. Definitely. And नायाब का मतलब होता है बेशकीमती. बिल्कुल. इसलिए मैं शुक्रगुजार हूँ अपने स्पॉन्सर्स का जिन्होंने ये संभव करने में सहयोग दिया. A special thanks to Dips for adding that extra crunch to our success. Thanks to our event partner G7, whose magic touch turned our event into a masterpiece. We are turning up the volume on our gratitude to our favorite sponsor, 94.3 MyFM. Rock on! We look forward to continuing our fruitful partnership in future also. We would also like to thank our drummer, Shirish. Can we have a last piece, please? Also, before you do that, I would like to tell you, I'm sorry, personal promotion. I'm doing a show tomorrow in Indore. It's happening at Diablo. It begins at 6. So if you like what I said, and the show is about creating love, as I said, mohabbat pakate, hum koshish karte hain ki thodi baant le aapke saath. It's a poetry and musical set. There's a little bit of comedy in it. So it's happening tomorrow. The ticket link is in my bio. You can also find offline tickets tomorrow. So if you're not watching the match, please join us. Thank you so much. Thank you.